वालेकुम स्टूडेंट्स मैं यू खानपुर कैंपस में खुश आमदीद आपका अपना चैनल और जो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे वो है कि जब आप डेट शीट एक दफ़ा तो बना लेते हैं तो आपको फिर ज़रूरत पड़ जाती है बाज़ुकात, किसी जॉब की वजह से या किसी भी इंटरव्यू की वजह से या कोई भी आपका प्रॉब्लम हो सकता है आप चाहते हैं कि डेट शीट को चेंज कर लिया जाए तो ये स्टूडेंट पूछते हैं क्या ये पॉसिबल है तो बिल्कुल पॉसिबल है तरीका कार है इसका एक वो तो मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूँ और ये तरीका मैं आपको ना इस वीडियो में बता देता हूँ पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीजू खानपुर आपका अपना चैनल है और अगर कोई भी आपको किसी भी चीज़ में कोई इशू आ रहा है वीजू की स्टडी में तो फिर आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं और आपके पास व्हाट्सएप नंबर है उसके ऊपर भी आप पूछ सकते हैं इन कोशिश होती है कि टाइम निकाल के उसके ऊपर वीडियो बना के आपके साथ शेयर की जाए तो अब तक डेट शीट आपने अगर बना ली है अगर नहीं बनाई तो फिर ध्यान से बनाएं अपनी जो आने वाली है तो उसको ध्यान रख के और बना ली है तो फिर आपको ज़रूरत है उसको चेंज करने की तो इस वीडियो में बात करते हैं उसके ऊपर हमारा फेसबुक पेज भी है उसके ऊपर भी काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन शेयर की जाती हैं आपके लिए और इसके अलावा हमारी एक वेबसाइट भी है वी तो इन हम चाहते हैं कि ये जो अभी तस्वीरें आपको नज़र आ रही हैं इसके ऊपर तो हम चाहते हैं कि इसमें आपकी भी तस्वीर आए और हमें बड़ी खुशी होगी आपकी तस्वीर हमारी वेबसाइट के ऊपर लगे तो उसमें से एक स्टूडेंट की तस्वीर हमारे वेबसाइट के ऊपर लगी भी हुई है यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ ये जो तस्वीर है ना प्रेसिडेंट ममनून हुसैन लेट उनके साथ ये खानपुर के स्टूडेंट ही हैं जो सिल्वर मेडलिस्ट हैं मास्टर इन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की डिग्री में तो ये उनकी तस्वीर है खानपुर से ही आपके लिए भी ऐसा की बात है तो अब चलते हैं वीडियो की तरफ डिटेल में और जो टॉपिक है हमारा के डेट शीट को कैसे रीसेट करना है सबसे पहले तो आपने कर लेना है लॉग इन ठीक है तो डेट शीट अगर आपने बनाई हुई है तो जाहिर बनाई हुई है तो फिर आप उसको रीसेट के लिए अप्लाई करेंगे उसका तरीका कार ये है कि आपने जाना है सिंपल वीयू की वेबसाइट के ऊपर वीयू की साइट खोलनी है आपने और फिर सीधे चले जाना है आपने चले जाना है कंटेक्ट में अंदर कंटेक्ट के बाद आपने हेल्प के अंदर क्लिक करना है और फिर आपने यहां से अपने एल एम एस आई डी के साथ उसको लॉग इन कर लेंगे ना उसके बाद आपने यहां पर जॉब के सामने ऑप्शन ओपन हो रहे हैं तो आपने चले जाना यहाँ पे एग्जामिनेशन में याद रखिएगा एग्जामिनेशन में आना है उसके बाद कंडक्ट में जाना है कंडक्ट को ओपन करने के बाद आपने यहाँ पे डेट शीट क्यूरीज है इसको ओपन कर लेना है ठीक है ऐसे ओपन करेंगे एक नया बॉक्स आ जाएगा मैसेज बॉक्स इसके अंदर आपने टाइप करना होता है तो आपने जो टाइप करना है वो मैं आपको बता देता हूँ अच्छा जी आपने लिखना है चाहे जिस भी तरह से आप लिख सकते हैं मैंने लिखा है कि रिस्पेक्टेड सर आई वांट टू चेंज माय डेट शीट ड्यू टू सम पर्सनल प्रॉब्लम्स प्लीज रीसेट इट अब यहाँ पे जब आप सबमिट कर देंगे ना तो फिर उसी दिन या अगले दिन यहाँ पे एक मैसेज आ जाएगा यूनिवर्सिटी की तरफ से उसमें लिखा होगा कि डियर स्टूडेंट इट इज नॉट पॉसिबल टू चेंज वन पेपर हा एवर वी कैन डिलीट यूर ऑल डेट शीट मतलब वो इस तरह कहेंगे कि भाई एक आपका पेपर जो हम चेंज करना चाह रहे हैं ना उसको हम चेंज नहीं कर सकते तो हम ये करेंगे कि डेट शीट आपकी सारी डिलीट कर देंगे तो फिर आपने उसको बना लेना है दोबारा और इस दौरान अगर एक दिन लग जाता है दो दिन लग जाते हैं तो फिर जो अवेलेबल टाइम होगा दो दिन के बाद या एक दिन के बाद डेट शीट में तो उसी के मुताबिक ही आप डेट शीट नई बना सकते हैं इसका मतलब ये है बताने का कि दो दिनों में जाहिर है बहुत सारे स्टूडेंट जो पेंडिंग होते हैं वो भी डेट शीट बना लेते हैं तो फिर जो टाइम और स्लॉट अवेलेबल होता है उसी तो के मुताबिक जो सीट अवेलेबल है जो टाइम अवेलेबल है जो सेशन अवेलेबल है उसके मुताबिक आप नई डेट शीट रीसेट कर सकते हैं याद रखें इस क्वेश्चन का जवाब इस क्वेरी का जवाब यहाँ पे आना है आपने उसमें उसका रिप्लाई लाजमी करना है जब तक आप रिप्लाई नहीं करेंगे तो वो डेट शीट रीसेट नहीं होगी क्योंकि वो आपसे कन्फर्मेशन लाजमी करते हैं कि भाई सारी की सारी डिली डेट शीट जो है ना डिलीट कर रहे हैं आपकी तो अगर ओके okay कर देंगे तो बन आपकी पुरानी डेट शीट डिलीट हो जाएगी अगर आप उसको ओके okay नहीं करते रिप्लाई नहीं करते तो फिर वो जो कीरी है ना वो प्रोसेस में ही रहती है कंप्लीट नहीं होती तो ये सिंपल सा प्रोसेस है जिसमें भी अभी चेंज करनी है तो इसी तरीके से अप्लाई करे और फिर उसको चेक करता रहे कंटिन्यूसली हर दो घंटे के बाद जैसे ही रिप्लाई आता है उसको ओके करें ठीक है जी आ, हम रेडी हैं आप डिलेट कर दें तो फिर तो जैसे ही वो ओके कर देंगे आपने फोर हंड्रेड शीट नए तरीके से नई अपनी ज़रूरत के मुताबिक टाइम शेड्यूल के मुताबिक बना लेनी है तो उम्मीद है कि ये चीज़ समझ आ गई होगी आपको तो अब फाइनल लास्ट में यही बात होती है कि आ, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की मजदीद वीडियो आप तक पहुँचे जा लाजमी बाज ऐसे होता है कि आप सब्सक्राइब नहीं करते ऐसे ही वीडियो देख लेते हैं तो फिर नेक्स्ट टाइम कोई भी अगर इंतहा ज़रूरी वीडियो भी शेयर होती है वो तो आप तक नहीं पहुँचती आपको सर्च करनी पड़ती है सिंपली होता है कि यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन है आप उसको क्लिक कर देते हैं तो चैनल सब्सक्राइब हो जाता है <coughs> फिर हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल की स्क्रीन पे आ जाता है आपको ज़रूरत है तो वो फिर वीडियो देखें और नहीं ज़रूरत तो फिर वो आपकी मर्जी होती है लेकिन इतला आपके पहुँच जाती है तो इनशाला मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अपना ख्याल रखिएगा और गुड लक आपको एग्ज़ाम के लिए अल्लाह हाफिज़